Hello and welcome to my channel हेल्थ की जानकारी। My latest video was so exciting to film. I hope you enjoy it. आज हम डिस्कस करेंगे कफ खांसी के बारे में। मौसम के बदलाव के कारण या फिर सही खान पान नहीं होने के कारण खांसी होना एक आम बात है, लेकिन इसमें घबराने या चिंता की कोई जरूरत नहीं है। परंतु खांसी लंबे समय तक रहने से यह खतरनाक भी हो सकती है, इसलिए आप खांसी ज्यादा समय होने तक डॉक्टर से जरूर इलाज करवाएं। आज हम आपको कुछ खांसी के कुछ कारण और उनसे बचने के उपाय बताएंगे। इन उपायों को आप अपने घर में आसानी से कर सकते हैं। इसमें सबसे पहला है, जैसे दोस्तों हम जानें खांसी होने का कारण क्या है। जब हम सांस लेते हैं तो हमारे अंदर ऊपरी हिस्से में एक रुकावट महसूस होने लगती है। इसमें हमें अड़चन होने लगती है, जिससे हमारे दिमाग में जो संकेत जाता है कि हम इस रुकावट को बाहर निकालने के लिए खांसी आ जाती है। खांसी की और भी कारक है, जैसे फ्लू, एलर्जी, दमा, मौसम में बदलाव या धूम्रपान। आयुर्वेद में हमें ऐसे बहुत उपाय बताए गए जिससे हम अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। हम उनमें से कुछ नुस्खे आपको बताने जा रहे हैं। आइए देखते हैं क्या है वो नुस्खे। सबसे पहला दोस्तों इसमें हल्दी। आप लोग हल्दी को जानते ही है, जो हम हमारे खाने में प्रयोग करते हैं, परंतु इसके कुछ गुण हैं जो शायद आपको मालूम है या मालूम नहीं हो। चलिए हम इन गुणों के बारे में बताते हैं। हल्दी में प्रतिरोधक और जीवाणुरोधक है। इसी हल्दी से हम खांसी का इलाज भी कर सकते हैं। हल्दी का दूध पीने से खांसी में आराम मिलता है। गर्म पानी में हल्दी डालकर पीने से खांसी में आराम मिलता है। और हल्दी को शहद में मिलाकर चाटने से भी दोस्तों जो है खांसी में बहुत ही लाभ होता है। अगला उपाय है काली मिर्च। अगर आपका कफ बहुत बड़ा हुआ है, छाती बलगम जो है जमी हुई है छाती में, तो इसको साफ काली मिर्च जो है इसको साफ करता है। साथ में छाती में होने वाली जो रुकावट है वो भी है इसको खत्म कर देता है। कैसे करता है देखिए, देसी घी में काली मिर्च मिलाकर लेने से खांसी में आराम मिल जाता है। दिन में 4 साबुत काली मिर्च 3 से 4 साबुत काली मिर्च ले, इसको आप मुंह में डाल ले। इसके बाद हल्का चबाए और चूसते रहे। इससे जो आपको खांसी में छुटकारा मिलेगा। दूध में काली मिर्च डालकर पीने से भी जो है खांसी में आराम मिलता है। काली मिर्च और अजवाइन मिला ले, इसमें थोड़ा सा काला नमक भी डाल ले। इसे धीरे धीरे चबाते रहे, चूसते से रहे। इससे जो आपको खांसी में आराम मिलेगा। अगला है दोस्तों अदरक। अदरक भी जो है उसके बहुत ही उपयोगी है खांसी में। कैसे है, अदरक के गुणों में हम जानते ही है। अगर आपको खांसी के साथ ठंड भी है दोस्तों थोड़ी, तो आप अदरक के कुछ उपाय बताने जा रहे हैं जो आपको काफी आराम दिलाएगा। अदरक को आग में भून ले और इसके छोटे छोटे जो टुकड़े या पीस कर ले और हल्दी के चूर्ण में इसको डाल दे। खांसी होने पर मुंह में आप इस जो पीस हमने करे इसको डाल ले। इससे जो आपको तुरंत आराम मिलेगा खांसी में। पानी में अदरक को काट कर डाल दे, इसको उबाल ले। अब पानी इसे जो आपको पानी उबाला हुआ है अदरक का, इसे पिए। इससे आपको जो है खांसी में आराम मिलेगा। आप अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके भी आप डायरेक्ट मुंह डाल दे, तो इससे भी आपको जो है खांसी में आराम मिलेगा। अगला उपाय है दोस्तों शहद। शहद खांसी में बहुत ही उपयोगी है, लाभकारी है। यह हमारी खांसी को ठीक करने में हमारी सहायता कैसे करेगा, चलिए देखते हैं दोस्तों। शहद को दूध में डालकर पिए, इससे आपको खांसी में जल्दी आराम मिलता है। 2 चम्मच शहद ले, इसे नींबू का रस ले और थोड़ा अदरक का रस ले मिलाकर दिन में 2 या 3 बार ले। इससे जो आपको खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। अगला उपाय है दोस्तों दालचीनी। दालचीनी खांसी को दूर करने में सहायक है। खांसी को हमें दालचीनी में कैसे दूर कर सकता है, चलिए बताते हैं। 1 चम्मच शहद ले, इसको हल्का सा गर्म कर ले। इसमें थोड़ी मात्रा में चुटकी भर जो है शहद डाल दे दोस्तों। अब इसको नहीं सॉरी दालचीनी डाल दे, इसको चाट ले। यह बहुत आराम करता है, बहुत आराम करेगा आपको। आप इसको प्रयोग को जरूर करके देखें। दालचीनी की चाय बनाकर आप पी सकते हैं। इसमें साथ में आप जैसे लौंग है, तुलसी है, अदरक है, ये चीजें जो है डाल सकते हैं। इससे जो आपको खांसी में आराम मिलेगा। ये तो दोस्तों थी जो खांसी के आपको कुछ उपचार जो आपको खांसी में आराम दिलाते हैं या खांसी को दूर करते हैं, जो ज्यादा कॉस्टली भी नहीं है। आगे अब हम बताने जा रहे हैं कुछ सावधानियां रखनी चाहिए जिससे खांसी में आपको आराम मिलेगा और जो आपको खांसी खत्म होने में आपको जो है सहायता करेंगे।
खांसी होने पर हमें ठंडी चीजों का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर ठंडी चीजों का सेवन करेंगे इससे आपको कफ बढ़ेगा और खांसी बहुत ज्यादा बढ़ेगी। दूसरा दोस्तों, कुछ लोगों को धूम्रपान वगैरह नहीं रह सकते, तो खांसी होने पर धूम्रपान बिल्कुल ना करें। वैसे भी नहीं करना चाहिए धूम्रपान। ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आप ठंडा पानी का सेवन कर रहे हैं तो इससे आपको कफ बढ़ेगा, इससे आपकी खांसी जो है और ज्यादा होगी। हमें तला हुआ मसालेदार भोजन भी नहीं करना चाहिए, सादा भोजन करें। ज्यादा मीठा खाने से भी बचे, और पीने के पानी में है जो दोस्तों गर्म गुनगुना पानी पिए, इससे जो आपको खांसी में छुटकारा मिलेगा। ये आज हमने आपको खांसी के कुछ उपाय और सावधानियां बताई है जिससे आपको खांसी से छुटकारा